वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना और मेरे चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कर लेना और इस नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लेना। हेलो फ्रेंड, मेरा नाम सुजय, आप देख रहे सुजय एडिटिंग। तो दोस्तों आज हम कुछ नेचुरल एडिटिंग सीखेंगे कुछ इस तरह। तो आप वीडियो को अंत तक देखते रहना और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। आप लोग लाइक नहीं करते हो तो भाई के लिए एक तो लाइक बनता है। तो चलिए शुरू करती हूँ आज का वीडियो।